और ये देखिए उधर का नज़ारा दिखाने के बाद उधर आया हूँ मैं। और यहाँ कुछ सुधार हुआ है, ये पाथवे टाइप में बना दिया गया है, क्योंकि बीच में पानी की वजह से लोग उधर जा नहीं पाते थे, या फिर जाते थे तो बहुत रिस्क होता था। तो इसलिए ये प्रशासन ने बहुत ही अच्छा कार्य किया है, जिसकी तारीफ़ करूँगा मैं। देख सकते हैं यहाँ पर